हेलो दोस्तों, ये है खांसी के लिए एक घरेलू उपाय। इसमें आप थोड़ी सी अदरक लीजिए, 5-6 काली मिर्ची लीजिए और इन दोनों को कूट लिए अच्छे से, और फिर इसमें शहद मिला दीजिए और थोड़ा सा काला नमक, बस। और इसको आपको बहुत ज़रा सा ज़बान से थोड़ा थोड़ा सा लेना है, बहुत 1/4 टीस्पून बस। ऐसा क्यों? हाँ, क्योंकि अदरक है, काली मिर्च है, बहुत तेज़ होते हैं ना, तो पेट ख़राब हो सकता है, तो इसलिए बहुत कंसंट्रेटेड फॉर्म है ये। गले में आपको थोड़ा राहत देगी और शहद जो है थोड़ा कोटिंग कर देगा, तो खांसी से फ़ायदा होगा आपको। तो जिन लोगों को, क्योंकि आजकल बहुत नज़ला हो रहा है, बुखार हो रहा है, लोगों को खांसी बहुत हो रही है, तो उसके लिए इस चीज़ को आप आज़मा सकते हैं। थैंक यू।